السلام علیکم. لوز ٹاک کے ساتھ انور مقصود آپ کی خدمت میں. آج پیر کا دن ہے اور آج سے آپ ہر پیر کو یہ پروگرام دیکھا کریں گے 7:30 بجے. لوز ٹاک میں آج میرے مہمان ہیں, آئیے ان سے ملاقات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام انو بھائی, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ خیر خیریت تو ہے نا سب؟ میں نے کیا کہ بھائی میں آج جا رہا ہوں وہاں پر, میں نے بچوں سے بھی کیا کہ بھائی دیکھنا ذرا بھائی انو کا پروگرام آ رہا ہے, اس میں آ رہا ہوں دیکھنا ذرا. کیا کرتے ہیں؟ بزنس مین. نہیں مین تو آپ ہیں, خالی بزنس کہہ دیتے. ویسے معاف کیجیے گا, اس وقت آپ نے جو بات کری ہے آپ شاید یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ ناظرین آپ کی بات سن کر مسکرا رہے ہوں گے, ایسی بات نہیں انو بھائی. لیکن میری سمجھ میں ایک بات یہ نہیں آ رہی ہے, سیدھی سیدھی سی بات ہے, یہ مجھے بتائیے کہ یہ بزنس مین کہنے میں کیا برائی ہے بھائی؟ نہیں نہیں کوئی برائی نہیں, ابھی جو آپ نے ٹوکا نا مجھے اچھا نہیں لگا. اچھا میں آپ سے معافی مانگتا ہوں. کوئی بات نہیں بھائی. انو تو کس چیز کا بزنس کرتے ہیں؟ اصل میں دلی میں پارٹیشن سے پہلے ہمارے جوتوں کا کارخانہ تھا. 11 اگست 1947 کو جب پٹا مچی, جب ہندوؤں نے حملہ کیا, تم یہ کیا ہوا بھائی انو کہ وہ سارے جوتے جو تھے نا ہمارے اٹھا کے لے گئے, خالی ڈبے چھوڑ گئے. اب بنے کے ہمیں یہ جو ڈبے اتنے سارے چھوڑ دیے ان لوگوں نے, اور خالی ڈبوں کو کیا کریں گے, پیکنگ کرو پیکنگ کرو, چلتے ہیں پاکستان چلتے. تو جب ہندو آپ کے کارخانے سے جوتے لے کے بھاگ رہے تھے تو آپ لوگوں نے کچھ نہیں کیا؟ ارے طوفان مچا دیا ہم لوگوں نے, کوئی 2.5-3 گھنٹے تک یوتم پیدار ہوتی رہی ہندوؤں میں اور ہم میں. بھائی بدقسمتی کی بات یہ نکلی کہ ہمارے ہی کمپنی کے بنائے ہوئے جوتے ہمارے ہی خاندان والوں کو کھانا پڑے, یہ ذرا ایک تشویش کی بات تھی. کہ وہ لوگ بہت تھے؟ بہت زیادہ تھے تعداد میں, بہت زیادہ تھے تعداد میں. بھائی آپ یقین کریں ہمارے ایک رشتے کے ماموں ہیں, ان کے سیدھے گال کے اوپر مرلی منوہر کی کھڑاؤں کے نشان ابھی تک نظر آئیں گے آپ کو. تو مرلی منوہر نے آپ کے ماموں کے سیدھے گال پہ کھڑاؤں کیوں ماری؟ وہ اصل میں گن ماموں نے کری تھی, ماموں نے گن کری تھی. اصل جو کام جو بات ایمانداری کی ہے وہ میں کروں گا بھائی, چاہے ماموں ہو تایا ہو کوئی بھی ہو, گن ماموں نے کری تھی مرلی منوہر کے ساتھ. اب مرلی منوہر جو ہے وہ پہنے ہوئے تھا کہ ہرے رنگ کی لنگی, ماموں نے کیا کرا جھٹکا مار کے لنگی اتار کے اس کو پھاڑ کے جھنڈا بنا لیا اور اس کے ارد گرد ناچنے لگے, کہنے لگے لے کے رہیں گے پاکستان, لے کے رہیں گے پاکستان. بس مرلی منوہر نے اٹھائی کھڑاؤں اور آؤ دیکھنا تھا, آؤ سیدھے گال کے اوپر چڑھ دیا. پاکستان کب آئے آپ لوگ؟ ہیں پاکستان کب آئے؟ 1947 میں آئے, کراچی آئے ڈائریکٹ. یہاں کے کیا کیا؟ یہاں پر آنے کے بعد ایک مقبوضہ گھر تھا سولجر بازار میں, جس میں قبضہ کر لیا. مقبوضہ گھر کیا بھائی؟ سولجر بازار کے اندر جب ہم لوگ دیکھ رہے تھے نا, ایک مکان کے پھاٹک کے اوپر ایک تختی لگی ہوئی تھی, اس پہ لکھا ہوا تھا منموہن. تو میں نے کہا بھائی منموہن کا گھر ہے, تالا کھولو. لو بھائی ہم تالا کھولنے کے لیے ابا نے کیا کیا, ابا نے لات ماری تالے کو, تالا کھل گیا. تو ابا نے تالا کیسے لات مار کھول لیا؟ بھائی ابا جو علی گڑھ کے رہنے والے تھے وہ تو پھونک مار کے تالا کھول لیتے تھے, سمجھ میں آئی بات؟ لو بھائی تالا کھل گیا, ہم لوگ گئے اندر. اب ہم 15 افراد تھے خاندان کے. لو بھائی انو کیا ہوتا ہے اندر جا کے کیا دیکھتے ہیں ہم لوگ کہ وہاں پر 10-12 بکسے پڑے ہوئے ہیں بڑے بڑے, جن میں برتن تھے. ابا نے تالا سارا کچھ دیکھنے کے بعد مجھ سے کیا بیٹا نفیس, میں نے کہا جی ابا. کہنے لگے بیٹے دکان ڈھونڈو, برتنوں کی دکان کھولیں گے. لو بھائی اب ریکی کری, پورے شہر کے اندر پھرتے رہے. صدر کے اندر ایک دکان جو تھی اس پہ تالا پڑا ہوا تھا, میں نے ابا سے کیا بھائی تالا پڑا ہوا ہے اب چل کے پھونکے. لو بھائی ابا نے پھونکا, تالا نہیں کھولا. اس کے بعد ابا نے ماری تالے پہ لات, تالا تو نہیں کھلا, ابا کی لات کھل گئی. اللہ معاف کرے جرمن تالا تھا, جب تک ابا زندہ رہے وہ سیدھے چل ہی نہیں سکتے تھے, ٹیڑھو ہو کے چلتے تھے. بھائی ٹیڑھو ہو کے بھائی انو, بھائی انو ابا ٹیڑھو ہو کے چلتے تھے اور بلا وجہ جرمنوں کو ایک جرمن تالے کی وجہ سے مغل آزاد بکتے تھے. تالا کھلا یا نہیں اس وقت؟ میں نے بتا دیا نا نہیں کھلا نا. نہیں تو اس وقت پھر کیا کیا؟ کچھ نہیں, اسپتال لے کے گئے ان کو. ڈاکٹر کہنے لگا کہ 3 جگہ سے ٹانگ کی ہڈی ٹوٹی ہے. لو بھائی لینے کے دینے پڑ گئے. اب میں نے یہ کیا کہ بھائی یہ کیا کرنا ہے اس کا؟ ڈاکٹر نے کہا بھائی پیسے لگیں گے. ہم نے بھائی اس وقت جب ہم لوگ آئے تھے تو ہمارے پاس تو اس وقت پاکستانی پیسے تو نہیں تھے. ہم نے کہا بھائی ہندوستانی پیسے, اس سے آپریشن کر دو. کہنے لگے جی سریا پڑے گا اس کے اندر. ہیں میں نے کہا سریا؟ ابا بڑا چیخے, بڑا خون اچھلا ابا کا. ابا کہنے لگے سریا تو ڈلواؤں گا. ہم نے کہا بس 3 جگہ سے لات ٹوٹی ہے آپ کی, سریا تو ڈلوانا پڑے گا. لو بھائی
विन ने क्या किया कि सरिया लगा दिया। अब पैसे चूंकि कम थे हमारे पास, हमने दे दिया। मेरा ख्याल है कोई लो क्वालिटी का उसने सरिया लगा दिया। जब भी अब बैठते थे घुटने में से सरिया निकल आता था। ये था ताला। किसने खोला फिर दुकान का? भाई अब्बा ने। फिर जब जरा सरिया रिया डल गया ना, तो फिर अब्बा ने क्या करा कि एक पीर साहब को बुलाया। वो पीर साहब आए, ताले के सामने बैठे। पहले तो कुछ धुआं पढ़ते रहे। धुआं पढ़ने के बाद उन्होंने क्या करा, अपना बैग खोला, उसमें से चाबियों का गुच्छा निकाला, एक चाबी लगाई और ताला खुल गया। लो भाई, पहली चाबी के अंदर ही ताला खुल गया। मतलब जब पीर साहब के पास चाबियां थी इतनी बहुत सी, तो उन्होंने दुआ क्यों पढ़ी? भाई मैंने भी यही उनसे पूछा। मैंने किया कि भाई जब आपके पास जब इतने सारी चाबियां हैं, तो आपने दुआ क्यों पढ़ी? मुझसे कहने लगे, भाई नफीस, आप तो जानती हैं ना ये कि इतनी सारी चाबियां, इनमें से कौन सी चाबी लगी मुझे क्या पता। मैंने दुआ पढ़ी, दुआ की वजह से चाबी खुल गई, ताला खुल गया। वो चाबी पीर ने पैसे कितने लिए आपसे? भाई अनवर, दिल की बात बता रहे हूँ, अठानवे लिए। अठानवी जिसको कहते हैं, अठानवी दी। और वो फिर चाबी पीर आजकल कहाँ है? वो पता नहीं, 1960 तक तो सुना था कि वो जेल के अंदर में थे। आप पता नहीं कि वो क्या कर रहे हैं, अल्लाह माफ करे, मुझे नहीं पता चला भाई। तो फिर आपने सदर वाली दुकान जो आपका ताला खोला पीर साहब ने, और उसके बाद आपने कब्जा कर लिया उसके ऊपर। ये किस तरह की बात कर रहे हैं भाई अन्नू, किस तरह की बात कर रहे हैं भाई? कब्जा क्या हमारा हक था? हक और कब्जे के अंदर बड़ा फर्क होता है भाई। ताला तोड़ के आप किसी की दुकान पर दाखिल हो जाएं, उसको आप हक कह रहे हैं। किसी का घर, किसी और का घर आपने ताला तोड़ा, घर में दाखिल हो गए, कब्जा कर लिया, ये हक है? हक का मत मालूम है आपको? मियाँ, ये इंटरव्यू तुम कराची में कर रहे हो कि मालागंज में? तो फिर आपने उस दुकान में बर्तन भर लिए उनके, मोहन साहब के? जी, बर्तन रख लिए। तो दुकान का नाम क्या रखा? असल में बर्तन दो छे, सारे के सारे बर्तन जो थे वो पीतल के थे। अब कहने लगे कि मियाँ तुम एक काम करो कि ये इसका नाम रख दो पीतल कार्नर। लो भाई, पीतल कार्नर चल पड़ा। सारे पीतल के बर्तन जो है वो बिक गए। अब अब्बा ने क्या करा, अब्बा का एकदम दिमाग एकदम सनसनाया। कहने लगे, भाई ये बर्तन तो बिक गए, अब क्या करेंगे? इनकी नज़र पड़ी उन संदूकों के ऊपर, जिन संदूकों के अंदर वो बर्तन भरे हुए थे। अब्बा ने क्या, मियाँ संदूकों की दुकान खोल लो। लो भाई, सारे संदूक ले आके भाई अनवर वहाँ पर रख दिए। तो कितने संदूक थे? 15-16 संदूक थे, बड़े बड़े, बड़ा माल आ गया उसके अंदर। लो भाई, जब वो क्या नाम उसका, वो सारे जब बिक गए। नहीं, जब संदूक भी बिक गए सारे, मैं वही बता रहे हूँ। तो जब उसके बाद दुकान में क्या रख? संदूक जब सारे बिक गए, थोड़ा माल आ गया। जब थोड़ा माल आ गया तो अब्बा कहने लगे कि बेटा पुराने खानदानी कारोबार के ऊपर आ जाओ, जूते बनाओ। अब जूता बनाने के लिए भी चाहिए एक फैक्ट्री। अब हमने कहा, अब्बा फैक्ट्री कहाँ से आएगी? कहने लगे, नफीस घबरा मत तू, कहीं ना कहीं से इतना आ जाएगी। और किसी ने आगे बता दिया अब इनको कि वो यहाँ रणछोड़ लाइन के पास जो है एक कारखाना, रणछोड़ लाइन से आगे एक जगह है, क्या नाम है इससे ज़्यादा समर एक जगह है, लॉरेंस रोड। लॉरेंस रोड के ऊपर किसी ने बताया कि एक कारखाने में ताला पड़ा हुआ है। लो भाई, हम सारे भागे वहाँ पर गुड़ गाड़ी में बैठ के। लो भाई, जब वहाँ पर पहुँचे तो ताला था। अब्बा ने ताला खोलने वाले पीर को बुला लिया। अब्बा तो खुद नहीं खोल सकते? नहीं नहीं, अब्बा की तो लात में सरिया लगा हुआ था ना। अब्बा की लात में तो सरिया लगा हुआ था, वो तो चल भी नहीं सकते, डोलते थे चलते हुए। तो अब क्या हुआ भाई कि इन्होंने ये कहा कि पीर साहब जो है, इन्होंने बैठ के फिर कुछ पढ़ना शुरू किया। पढ़ने के बाद इन्होंने गुच्छा निकाला बैग में से। गुच्छा निकालने के बाद लोग उन्होंने जैसी चाबी लगाई, खुल गया ताला। हम लोगों ने एकदम एंट्री दे दी। अब हमें क्या पता था भाई कि इसके पीछे भी एक दरवाज़ा है, वहाँ से भी कोई आ जा सकता है। जैसे ही दरवाज़ा खुला तो वो कारखाने का मालिक अंदर ही बैठा हुआ था, कोई बलोच था। हम लोगों पे जैसे ही नज़र पड़ी, कहने लगा, अरे तुम, ये सुनना था कि हम लोग तो निकल के भागे वहाँ से। पीर को पकड़ लिया उन्होंने, वो चाबी वाला जो था, उस चाबी वाले को पकड़ लिया और चाबी के गुच्छे से बहुत धुलाई करिए, बहुत धुलाई करिए, बहुत धुलाई करिए कि 14 तबक रसोन हो गए। इस किस्म का आदमी था वो कि अगर अब्बा हत्ते चढ़ जाते तो मैं यकीन था कि वो सरिया निकाल लेता अब्बा का। चले, आप लोग फूट गए वहाँ से, वो बिलोची कारखाना निकला, पीर साहब की पिटाई, फिर आप लोगों ने क्या किया? इसके बाद हमने एक आदमी को घेरा। अब्बा मियाँ ने एक आदमी को घेरा पार्टनरशिप के अंदर, एक कारखाना खोलने के लिए, जूतों का कारखाना बनाने के लिए हमने पार्टनरशिप करी। अब पार्टनरशिप के अंदर जो थी वो हमारे अब्बा ने जो शरायत रखी थी वो बड़ी मजे की। नहीं तो उनके पास जगह थी? मैं बता रहा हूँ ना, सारी बात बता रहा हूँ। उनके पास जगह भी थी, इनके पास पैसा भी था, मगर अकल नहीं थी इनके पास। हमारे पास जगह भी नहीं थी, पैसा भी नहीं था, मगर अकल थी। ठीक है, अब्बा ने एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट डिज़ाइन करा।
ऐसा कॉन्ट्रैक्ट बनाया जो पार्टनर के खानदान वालों की भी समझ में नहीं आया। वीनू ने क्या करा कि रब्ता करा एक वकील से। अब अब्बा को पड़ गई भिनक। अब्बा मुझसे कहने लगे नफीस ये वकील से मालूमात कर रहे हैं। लो भाई अब्बा वहाँ पहुँच गए और अब्बा ने मनमोहन के घर का एक पलंग एक अलमारी और एक सोफा पुराना वो जाके उनको दे दिया वकील साहब को दे दिया। वकील साहब को जब ये चीज़ें मिली ना तो वो तो अब्बा के पैरों के सरिये पे पड़ गए। खैर अब जनाब क्या हुआ? नहीं तो वकील ने क्या कहा उनसे? वकील ने कहा कि भाई इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट मैंने इससे पहले कभी देखा ही नहीं। ये पार्टनर से कहा? नहीं इससे विनोद ने मेरे अब्बा के पार्टनर से किया कि ऐसा कॉन्ट्रैक्ट मैंने पहले कभी देखा ही नहीं। चीज़ें जो मिल गई थी। अच्छा अच्छा तो कॉन्ट्रैक्ट क्या था? कॉन्ट्रैक्ट ये था भाई अनवर कि जानवर पकड़ेंगे हमारे पार्टनर। क्या जानवर पकड़ेंगे? अब्बा की सियाणपति आपको नहीं पता वह बड़े सियाणे आदमी थे। वो ये था कि जानवर पकड़ेंगे हमारे पार्टनर, गोश्त आएगा हमारे घर पे, चमड़ा जाएगा हमारे कारखाने में, 60% मुनाफा जो है वो हम लोग लेंगे, 40% मुनाफा जो है पार्टनर को देंगे। ये सुनते ही जनाब वकील के तो कान खड़े हुए। कहने लगा 2 किलो गोश्त जो है वो मेरे घर भी आएगा। अब्बा ने फटा मचा दी। वो इतनी आसानी से काम मानने वाले थे। खैर खुदा खुदा करके 1 किलो के ऊपर अब्बा राजी हुए, वो भी इस शर्त के ऊपर कि सुबह वो वकील साहब खुद आके गोश्त लेके जाएंगे दुकान से। मगर आप लोगों की हरकतों पर तो एक फिल्म बन सकती है। हरकतें क्या मतलब है भाई अनवर? आपने ये क्या बात करी है? ये क्या पोज बात करी है आपने? क्या हरकतें? हरकतें क्या भाई? हमारा हक है जो हम हिंदुस्तान में छोड़ के आए थे। मैं क्या छोड़ के आए थे? दिल्ली में एक आपकी दुकान थी जूतों की। मैं इस तरह का शाउट करके बात नहीं करना मेरे साथ, मैं बता रहा हूँ। दिल्ली में जो है ना हमारे जो जूते थे वो गोरे पहनते थे, गोरे, समझ में आई? भाई अनवर ऐसे नहीं गोरे पहनते थे। लॉर्ड माउंटबेटन का नाम सुना है कभी आपने? एक दफा लॉर्ड माउंटबेटन ने अब्बा को बुला के कहा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के ऐसे जूते बनाना कि जब वो चले तो उसमें से चू चू की आवाजें आए ताकि मुझे पता चल जाए और मैं अपनी बीवी के पास वहां लॉन में पहुंच जाऊं। बात कर रहे हैं आप? देखिए जहां तक मुझे मालूम है, मैंने कई किताबें पढ़ी हैं जिसमें लिखा है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कभी हिंदुस्तान का बना हुआ जूता नहीं पहना। इसका मतलब ये है कि मेरे ऊपर इल्जाम लग रहे हैं कि मैं झूठ बोल रहा हूँ? नहीं, आप इन बातों को रहने दे। आप क्यों रहने दे इन बातों को? कारखाने का बताएं। अपनी क्यों रहने दे? मेरी नॉलेज के मुताबिक जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू के पास 12 पंपियां ऐसी थी जिसमें से चू चू की आवाजें आती थी। बात कर रहे हैं आप? आती होंगी पंपी में से चू चू की आवाज। कॉन्ट्रैक्ट की बात करें, जानवर आपके पार्टनर खरीदेंगे, उनका गोश्त आपके घर जाएगा। खरीदेंगे नहीं, जानवर हमारे पार्टनर पकड़ेंगे, गोश्त हमारे घर के ऊपर आएगा, आपके घर जाएगा, चमड़ा जो है कारखाने में जाएगा, जूते आप डिजाइन करेंगे। लो भाई कारखाना चल पड़ा, कारखाना जो है दबा के चल पड़ा। अब जो गोश्त हमारे घर पे आ रहा था वो तो धड़ाधड़ जानवर पकड़ लेते हमारे पार्टनर, गोश्त हमारे घर पे आ रहा था। जबकि एक दिन अब्बा ने गोश्त की ढेरी देखी, कहने लगे मियां बेटा नफीस। मैंने कहा जी अब्बा। कहने लगे बेटा मेरा दिमाग काम कर रही है इस बात पे कि हमको एक गोश्त की दुकान भी खोल लेनी चाहिए। लो भाई गुरु बंदर के ऊपर खबर मिली कि एक दुकान खाली है, वो हमने ले ली। दुकान पे कब्जा किया या खरीदा? नहीं किया, पेमेंट करी। इस तरह की बातें ना करें, आपको चोर चक्के नहीं है, चोर चक्के नहीं है, समझ में आई बात? वहाँ पर खोकर आए थे, यहाँ पर तो हासिल तो करना था ना हमें। तो दुकान किस तरह आपने खरीदी? बता रहे हैं ना, पेमेंट करके खरीदी, मगर पाव पेमेंट की, अल्लाह झूठ ना बुलवाए, पाव पेमेंट करी और बाकी जो पैसे थे वो एडजस्ट करे हमने गोश्त में, क्योंकि उनके घर पे गोश्त जा रहा था हमारा, तो बस वो गोश्त जाता रहा, वो काम चलता रहा। अब इधर क्या हुआ कि गोश्त की दुकान भी चल पड़ी और कारखाना भी चल पड़ा, दोनों जगह से आमदनी हो रही थी। आपके पार्टनर जो बने थे कॉन्ट्रैक्ट के जरिए खुश थे? वो चुप थे बाखुदा, वो चुप थे। और भाई अनवर जब जो शख्स जो है वो चुप हो तो ये पता नहीं लगता कि खुशी में चल रहा है कि दुख में चल रहा है। अभी तक वो आपके पार्टनर हैं? अरे तौबा कीजिए, किधर के पार्टनर, 69 के अंदर वो अब्बा के पैरों के सरिये पे गिर गए। वो कहने लगे भाई खुदा के लिए हमें माफ़ कर दो, हमें पार्टनरशिप नहीं करनी। अब्बा कहने लगे भाई क्या हुआ? कहने लगे नहीं मियाँ हमें पार्टनरशिप करनी नहीं है कि जानवर भी हम पकड़ लें, गोश भी तुम्हारे घर जा रहे हैं, चमड़े उधर जा रहे हैं, 60% मुनाफा भी चल रहा है, और पार्टनरशिप ख़त्म कर दी। अब्बा ने रहम खा के 12,000 रुपये दिए और 12,000 रुपये में उनका कारखाना खरीद लिया। 12,000 का कारखाना खरीद लिया आप लोगों ने? लो भाई आप तो इस तरह से हैरत की बात इजहार कर रहे हैं। वकील तो कह रहे थे कि 12,000 भी मत दो। मैंने कहा भाई ये कैसे हो सकता है? कहने लगे 2 किलो गोश्त तुम मेरे घर के ऊपर ज़्यादा कर दो,
देखो मैं एक नई शिक निकालता हूँ। मैंने हाथ जोड़ लिया, मैंने कहा नहीं भाई नहीं, रहने दो भाई, अल्लाह को भी मुँह दिखाना है। यानी जिस वक्त पे दुकान खरीदी, वो जमीन खरीदी थी, उस वक्त 12,000 रुपए की थी। तो आपके पार्टनर मान गए हैं? 12,000 पार्टनर मान गए आपके? हाँ मान गए। मानने के बाद वो मेरे अब्बा को दरवाज़ा समझ के पहले तो इन्होंने पुल करा, इसके बाद इन्होंने पुश करा। लो भाई पुश करा तो अब्बा की निकली चीख, क्योंकि अब्बा लंगड़े थे, बैलेंस कायम नहीं रख सके। लो भैया अब्बा पलट गए, जैसे ही गिरे तो इनकी बहुत जोर की चीख निकली, उनकी पसली टूट गई। ये हुआ तो मतलब जब उनकी पसली टूटी ना, सुने ना मैं बता रही हूँ ना, पसली टूटी तो ये हमारा तो खून खोल गया खून। मैं तो दौड़ा पार्टनर को पकड़ने के लिए, लेकिन अब्बा ने इशारा करा कि नहीं इसको जान दो, क्योंकि अब ये नहीं आएगा। तो आप कारखाना आपका है? जी हाँ कारखाना हमारा है। और गोश्त की दुकान? गोश्त की दुकान जो है वो हमने बंद कर दी, अब कारखाना ही चल रहा है। बस ये है कि अब हम खाले जो है वो खुद खरीदते हैं। जानवर नहीं पकड़ते? भाई कैसे पकड़ते जानवर, जानवर पकड़ते थे हमारे मामू, इन्होंने पता नहीं एक दिन किस किस्म के ऊँट के ऊपर हाथ धर दिया, ऊँट मुड़ा और उसने चवाली, उनका ये सारा मोंडा चवाली है पूरा। लो भाई मामू कहने लगे तवा करो खाले खरीदेंगे सिर्फ। तो अगली बिजनेस का क्या सोचा है? हाँ अब्बा का इंतकाल हो गया भाई। हाँ हाँ अब्बा का इंतकाल हो गया। अब्बा असल में चल नहीं पाते थे, वो होते तो कुछ बिजनेस का सोचते, चूँकि वो पैर के अंदर सरिया लगा हुआ था, लंगड़ा के चलते थे और पसलियाँ टूटने की वजह से तो बिल्कुल ही बैलेंस आउट हो गया था ना। यानी एक कदम चलते थे और कथक डांसर की तरह से यूँ मुड़कर वो चक्कर बैठ जाते थे। हाँ हाँ लो मियाँ भाई अनवर एक दिन ऐसे बैठे कि फिर चार आदमियों ने उठाया, अल्लाह जन्नत नसीब करे। जूते बिक रहे हैं? हैं जूते बिक रहे हैं आजकल? भाई मैं क्या कहूँ, इस सहाफ़ी को जिसने बगदाद में जूता चलाया था ना बुश पे, तौबा तौबा तौबा, इसने तो जूते के सारे कारोबार को पूरी दुनिया में ठप कर दिया। क्या मतलब? भाई ये देखिए अब लोग पहनने के लिए जूते नहीं मांगते, अब वो कहते हैं मारने के लिए जूते चाहिए, वो भी 10 नंबर के, और सिंगल पैर चाहिए, दो भी नहीं लेते। एक सरफिर तो कहने लगा इसके तलवे में स्टील लगवा के दो। ये तो आप दूसरे मुल्कों की बात कर रहे हैं ना? तो दूसरे मुल्कों में जो कुछ हो रहा है बाद में हमारे यहाँ भी तो होता है कि नहीं होता है? अब हमारे पड़ोसी मुल्क को देख लो, हिंदुस्तान को, वहाँ पर इलेक्शन की कंपेन चल रही है कि नहीं चल रही है? सबसे ज़्यादा जूतों का खौफ वहाँ चल रहा है। जो भी तकरीर करने वाले अपोजिशन आ रहे हैं सामने, उन्होंने नेट लगाया हुआ है, नेट सामने से तो जूते नहीं पड़े, इनको क्या पता कि पीछे से पड़ेंगे जूते, और पीछे से खुदा ना खासा जूते पड़े तो बड़ी तकलीफ होती है, मैं बता रहा हूँ आपको। आप पाकिस्तान की बात करें? पाकिस्तान की बात ये है कि सुना है कि सरकार जो है 600 जूता प्रूफ गाड़ियाँ मंगवा रही है। आप तशरीफ लाए मेरे प्रोग्राम में, बड़ी मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं तो बड़ा, अब ये तो हो गया ना, ख़त्म हो गया ना इंटरव्यू? जी जी। मैं तो बड़ा भी आपसे बड़ा फॉरवर्ड था, मैं बहुत, मैंने बड़ा पसंद करा आपको, और मैं तो शुरू से ये कह रहा हूँ, हर एक से कह रहा हूँ कि बड़ा ज़हीन आदमी है, और जिस वक्त मुझे पता चला कि भाई मुझे आपने बुलाया, मैंने पूरे ख़ानदान वालों को टेलीफोन कर दिया, मेरा ख्याल है सारे देख रहे होंगे और बड़ी दुआएं देंगे आपको कि वो मेरे दिल की बात जो थी वो आज निकली है। देखो बड़ी हिम्मत है आप लोगों की। हिम्मत तो है कि क्या क्या नहीं किया आपने पाकिस्तान। सही बात है। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।